नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिवी गैस। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा यूट्यूब स्टेशन wowdwowbyd। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ एक पैकेज का अनबॉक्सिंग। तो क्या है इस वीडियो में, जानने के लिए हमारे साथ बने रहें अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये धमाकेदार वीडियो। दोस्तों, ये है एक डबल बेडशीट जिसे मैंने अमेज़न इंडिया से परचेज़ किया है, वो भी रीज़नेबल प्राइस में। तो देखते हैं इसका लुक कैसा है। दोस्तों, इसका नाम है मेहर लाइनेंस कॉटन ब्लेंड 3D प्रिंटेड डबल बेड शीट विथ 2 पिलो कवर। मतलब इसके साथ हमें मिला है 2 पिलो कवर भी मिला है। दोस्तों, ये कॉटन ब्लेंड किस तरह की फैब्रिक होती है मुझे नहीं मालूम। यदि आप लोगों में से किसी को पता है ये किस तरह की फैब्रिक होती है तो कृपया कमेंट कर बताइएगा ज़रूर। तो दोस्तों, मैं अकेला ही हूँ इसे ओपन करने के लिए, इसलिए थोड़ा समय लग रहा है। देखता हूँ कुछ चाकू मिल जाए तो। ये हो गया ओपन। दोस्तों, मुझे ये 249 का पड़ा है। फ़िलहाल तो ये प्रोडक्ट अमेज़न में अवेलेबल नहीं है, लेकिन मैं इसी की तरह कम प्राइस में अच्छे बेडशीट की लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। आप चाहें तो उस लिंक पर क्लिक कर परचेज़ कर सकते हैं। मुझे तो ये बेडशीट काफ़ी क्वालिटी में लग रहा है, स्टैंडर्ड क्वालिटी का लग रहा है। ठीक है यार, 249 में ये काफ़ी अच्छा है। बाकी आप जानते ही हैं, जितनी कीमत बढ़ेगी उस हिसाब से प्रोडक्ट होती है। तो ये बेडशीट अपने प्राइस के हिसाब से ठीक है। लुक तो काफ़ी छूने में तो ऐसा लग रहा है कि बहुत मुलायम है, और वैसे भी ये कॉटन है, मतलब प्योर कॉटन। पता नहीं प्योर कॉटन है कि नहीं, लेकिन फील तो प्योर कॉटन का ही आ रहा है। बाकी मुझे तो ये अच्छा ही लग रहा है, छूने में भी मुलायम है। तो आइए देखते हैं इस बेडशीट को बिछाने के बाद कैसा लगता है। तो दोस्तों, मैं इसे एक खाट पे बिछाऊंगा, उसके बाद देखेंगे इसका लुक कैसा दिखता है। तो दोस्तों, इसे मैंने एक खाट पर बिछा दिया है। आप देख सकते हैं, वाओ, इसका लुक तो काफ़ी शानदार है। देखने में काफ़ी अच्छा डिज़ाइन लग रहा है। दोस्तों, आप लोगों को ये बेडशीट कैसा लग रहा है कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं। इस तरह की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आज के वीडियो में इतना ही। मिलते हैं जल्द ही किसी नए वीडियो के साथ।
तब तक के लिए आप अपना और अपनों का ख्याल रखें। धन्यवाद।